देखो जेसीबी और पीली वाली बस का एक्सीडेंट हो गया है। देखो ट्रैक पे कितना जाम लग गया है। चलो इस जाम को हटाते हैं। ओ वाह, कितना अच्छा स्कूटर, ब्लू रंग का स्कूटर। ओहो, टॉप बस, कितनी अच्छी बस। ओहो, बाइक भी है, कितनी अच्छी बाइक। ओहो, स्पोर्ट्स कार, कितनी बढ़िया है ये स्पोर्ट्स कार, पिंक रंग की। ओहो वाह, मजा आ गया। ओहो, छोटी सी कार, ये भी कितनी अच्छी है। ओहो, स्कूल बस, लगता है स्कूल बस में बच्चे जा रहे थे, इन्हें लेट हो गया है। जल्दी से ट्रैक पे जाम हटवाते हैं। ओहो, फायर ब्रिगेड की बस। ओहो, कहीं पे आग लग गई है। ओह नो, ट्रैक पे जाम लग गया है। देखो, ओहो वाह, कितना अच्छा एलिफेंट, एलिफेंट वाली गाड़ी कितनी बढ़िया है। ओहो, मिनी बस, मिनी कार, कितनी छोटी सी कार। चलो चलो जल्दी चलो, ट्रैक पे से जाम हटवाते हैं। चलो जल्दी से। वाह, चलो चलो जेसीबी को हटाओ, जल्दी जल्दी जेसीबी हटाओ। चलो चलो, ओहो जेसीबी हट गई है। चलो अब पीली वाली बस के पास आते। चलो चलो पीली वाली बस, तुम भी भैया हटाओ, जल्दी अपनी बस को हटाओ, हटाओ ना। अमेजिंग, मजा आ गया, ट्रैक पे जाम खत्म हो गया। चलो चलो स्कूटर वाले भैया चलो। ओहो, चलो अब बस को चलाओ, बस वाले तुम भी जाओ। ओहो बाइक, मिनी बाइक, इन्हें भेजो पहले। ओहो चलो ना। ओहो, बाइक भी चली गई है। ओहो, स्पोर्ट्स कार। ओहो, मजा आ गया। ओहो, इन छोटी वाली कार को भी भेजो। चलो चलो ट्रैक पे से जाम हटाओ। ओहो, स्कूल बस आप भी जाओ जल्दी से। चलो चलो फायर ब्रिगेड बस आप भी जाओ जल्दी से। चलो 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 ना। ओहो हाथी राजा, चलो तुम भी। ओहो मिनी बस, मिनी कार, तुम भी जाओ। वाह, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक